नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल घरेलू उपाय सरल तरीके यानी GUST में। दोस्तों, आज का ये वीडियो ऐसा है जो हर किसी के काम आने वाला है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे बच्चा हो या बुजुर्ग हो, चाहे महिला हो या फिर पुरुष हो। तो ये आज का वीडियो सभी के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों, मौसम बदल रहा है, बरसात का मौसम आ चुका है और इस समय बहुत से लोग बीमार पड़ रहे हैं। बरसात के मौसम जब आता है तो कई सारी बीमारियों को भी साथ लाता है और उसमें जो सबसे कॉमन बीमारी है वो है गले में खराश होना, सर्दी जुखाम होना। सर्दी जुखाम होते ही हमारे गले बंद हो जाते हैं, गले से आवाज़ निकलना बंद हो जाता है, गलों में खराश हो जाता है, हमारी नाक बहने लगती है। तो इन सभी के लिए आज एक ऐसा उपाय मैं आपको बताऊंगी जिस उपाय को करके आपका गले का खराश एक ही दिन में बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और इस उपाय को ज़रूर आजमाइएगा। और दोस्तों, अपने गले को पूरी तरह से एक दिन में इस रेमेडी को अपना के आप ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों, आज का ये नुस्खा शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं बता दूं कि आज का ये जो औषधि मैं बनाने जा रही हूँ, उस औषधि को बनाने के लिए जो पहली चीज़ चाहिए वो है ये मुलेठी। दोस्तों, इसे स्टी मधु, आप जैसा कि देख पा रहे होंगे इस डब्बे के ऊपर लिखा है स्टी मधु। इसको स्टी मधु भी बोलते हैं और इसको सामान्यतः मुलेठी पाउडर ही बोला जाता है। आप चाहें तो इसे खरीद सकते हैं ऑनलाइन और नहीं तो आप मार्केट से भी इसको खरीद सकते हैं। मार्केट में ये इजीली अवेलेबल है। दोस्तों, मैंने इसे मार्केट से ही लिया है और ये हमें पड़ा है 120 रुपए का। तो दोस्तों, ये जो मुलेठी पाउडर है ये कितना कारगर है गले के लिए, बिल्कुल रामबाण औषधि है ये आपके गले के लिए। इसको आप एक बार खाइए और देखिए आपका गले का खराश कैसे ठीक होता है। लेकिन आपको सिर्फ इसको ऐसे नहीं खाना है, इसके साथ आपको एक और चीज़ मिक्स करनी है, मिलानी है, तभी आपको इसे खाना है। उसके बाद आप देखेंगे इसका चमत्कार कि कैसे आपके खांसी, सर्दी, जुकाम, गले की खराश एक दिन में ये ठीक करता है। इसको आपको 3 बार लेना है, सुबह, दोपहर, शाम 3 बार लीजिए। जब तक आपको प्रॉब्लम है तब तक, प्रॉब्लम ख़त्म होते ही आप इसे बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम इस औषधि को बनाते हैं। तो इसके लिए हम लेंगे एक कटोरी और इस कटोरी में दोस्तों 1 चम्मच, देखिए ये छोटा चम्मच है हमारा, और इसमें 1 चम्मच के करीब हम लेंगे मुलेठी पाउडर। दोस्तों, अब जो अगली चीज़ है वो हम इसमें मिलाने जा रहे हैं 1 चम्मच शहद। ये है 1 चम्मच शहद। इस शहद को हम इसमें मिलाएंगे। अब ये दोस्तों, ये रेमेडी हमारा बन के रेडी हो जाएगा। इसको हम अच्छी तरह से ऐसे मिला लेंगे। इस तरह से हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ये देखिए हमारा मिक्स हो गया है। और ये जब मिल गई हैं दोनों चीज़ें तो कुछ इस तरह से ये बन गया है, इस तरह से हो गया है। अब ये सारा का सारा आपको खा लेना है एक ही बार में और फिर देखिए इसका कमाल, इस रेमेडी का कमाल। तो दोस्तों, इस सीज़न में आपको जब भी सर्दी, खांसी, जुकाम बच्चों को हो या आपको हो, आप तुरंत इसका सेवन करिएगा और देखिएगा आपको कैसे मिनटों में राहत मिलती है। तो आशा करती हूँ दोस्तों, आज की वीडियो आपको पसंद आ गई होगी और पसंद आई है तो जल्दी से इसे लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी के बटन को भी दबाना मत भूलिएगा। अगली बार फिर मैं वीडियो के साथ मिलूँगी दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।